देखो गाइस, मम्मा सिम्मा को प्यार कर रही है। और देखो सिम्मू बेड पे भी नहीं बैठा, नीचे से ही प्यार करवा रहा है। तो गाइस कोई भी ब्रीड एग्रेसिव नहीं होती, सिर्फ आपके ऊपर होता है आप उसे कैसा बनाना चाहते हो। 친구, मेरा 친구야. मेरा 친구야. तो गाइस देख सकते हो, एक जगह शांत खड़ा है बिल्कुल, और आराम से प्यार करा रहा है।